सब्सक्राइब करें हमारे चैनल हेल्थी इंडिया को और साथ में बेल का आइकॉन भी दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रामदेव और स्वागत है आपका रोग ज्ञान के एक नए एपिसोड में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कोल्ड एंड कफ के बारे में। सर्दी की शुरुआत गले में हल्के दर्द के साथ होती है, जिसके बाद जुकाम तथा अन्य परेशानियां शुरू हो जाती हैं। सर्दी में बुखार भी हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन यदि बुखार आता है तो ये फ्लू या बैक्टीरियल इन्फेक्शन कहलाता है। सर्दी की शुरुआत कोल्ड वायरस के इन्फेक्शन से 2 से 3 दिन तक के बाद होती है, जो कि 3 से 7 दिन तक रहती है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोल्ड एंड कफ के लक्षण के बारे में, उसके कारण के बारे में और सामान्य उपचार के बारे में। इसके अलावा वीडियो की एंड में मैं आपको कुछ ऐसी रेमेडीज बताऊंगा जो आप इसे जड़ से ख़त्म करने में बहुत ही कारगर होती हैं। तो ये वीडियो एंड तक देखते रहिए। अगर यहाँ पर सबसे पहले बात करें सर्दी और कफ के लक्षण की, तो आंखों से खूब पानी आना और जलन होना, आवाज़ भारी होना, खाने में स्वाद और खुशबू महसूस न होना, गला छिला हुआ या दर्द महसूस होना, छींक अचानक बंद होना, फिर नाक से पानी गिरना, नाक से गले की ओर बलगम का गिरना या फिर मांसपेशियों में दर्द या खिंचाव होना। इसके अलावा सिर भारी महसूस होना या फिर हल्का हल्का दर्द होना। तो ये सारे जो लक्षण हैं वो कफ और जुकाम के हो सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें सर्दी के कारण की, तो सर्दी जो है वो रिनो वायरस से फैलती है। इसके अलावा संक्रमण से भी फैलती है। अगर कोई व्यक्ति एक संक्रमित व्यक्ति का उसके सामान का इस्तेमाल करता है और उसको स्पर्श करता है तो भी सर्दी उसको फैल सकती है। और ये जो वायरस है शरीर में जाकर उसकी रोग प्रतिकारक क्षमता को प्रभावित करता है और काफ़ी मात्रा में बलगम बनाना शुरू कर देता है। इसके अलावा अगर बात करें अन्य कारण की, तो कमरे में सीलन या घुटन हो तो सर्दी हो सकती है। तेज धूप से आने के बाद तुरंत ठंडा पानी पीना, तो आपको कफ एंड कोल्ड हो सकता है। इसके अलावा शरीर की प्रतिरोधक क्षमता जो आपकी कमज़ोर है तो भी आपको सर्दी हो सकती है। इसके अलावा बहुत तेज़ परफ्यूम या उसका इस्तेमाल करते हैं तो भी आपको सर्दी हो सकती है। इसके अलावा ऑफिस या घर के बाहर बिना हाथ साफ किए खाना खाना या फिर पानी पीना, तो भी आपको सर्दी जो है वो लग सकती है। तो ये जो सारे कारण हैं वो सर्दी के हो सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें सर्दी में सामान्य उपचार की, तो आपको आराम करना चाहिए। इसके अलावा आपको लिक्विड जो है वो ज़्यादा मात्रा में लेना चाहिए। इसके अलावा आप स्वास्थ्यवर्धक खाना खाएं ताकि आपकी जो रोग प्रतिकारक क्षमता है वो बनी रहे। इसके अलावा यदि आपको बुखार है तो आप पैरासीटामोल टैबलेट ले सकते हैं। इसके अलावा नाक पर बाम या बाजार में मौजूद स्प्रे का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके बंद नाक को खोलने में राहत दिलाते हैं। इसके अलावा गर्म पानी में आप नमक डालकर गार्गल कर सकते हैं ताकि आपका जो गला है वो ठीक रहे। खाने पीने से पहले अपने हाथ को अच्छी तरह से धोएं ताकि जो आपको इन्फेक्शन है वो ना लगे और संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में न आए। जैसे कि हाथ मिलाने की जगह आप नमस्ते भी कर सकते हैं। यदि आप खुद संक्रमित हैं तो भीड़ भाड़ वाली जगह से जाने से बचें और अपनी चीज़ें जैसे कि रूमाल आदि दूसरों से दूर रखें। ठंडी और बाहर की चीज़ें खाने से परहेज करें। तो अगर आप इन टिप्स को फॉलो करेंगे तो आप आसानी से सर्दी से बच सकेंगे। और अगर यहाँ पर बात करें कफ एंड कोल्ड की रेमेडी की, तो डाबर का जो हनी ट्रस्ट हॉट सिप है वो बहुत ही कारगर है कफ एंड कोल्ड को मिटाने के लिए। इसमें 15 तरह की हर्ब्स होती हैं जो बहुत ही इफ़ेक्टिव होती हैं और ये बहुत ही कारगर होती हैं। सिर्फ आपको करना एक काम है, इसे गर्म पानी में या दूध में या फिर चाय में मिलाकर दिन में 2 बार पीना है। आप इसे 2 से 3 दिन पीजिए ताकि जो आपके शरीर में जो इन्फेक्शन लगा है तो वो भी क्योर हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको जुकाम है या फिर गले में खराश है या और कोई भी तकलीफ़ है कोल्ड से रिलेटेड, तो वो सारी इससे दूर होती हैं। और ये जो डाबर का हनी टच हॉट सिप है वो न केवल सर्दी और जुकाम को मिटाता है, बल्कि आपकी रोग प्रतिकारक क्षमता है तो उसे भी ये बढ़ाता है। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, आप उसे वहाँ से खरीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बस यही था मेरा आज का वीडियो कफ एंड कोल्ड के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट में पुट कीजिए उसे, ताकि मैं उसका रिप्लाई कर सकूं। और अगर आप नए हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं रोजाना ऐसी वीडियोस लाता रहता हूं। तो फ्रेंड्स, फिलहाल के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू, टेक केयर एंड बाय बाय।